पहचान वाला, मतलब एक दोस्त का दुकान है, अच्छा से धुला के देता है। हेलो गाइस, हाय एवरीवन, मैं हूँ रॉकी भाई। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रॉकी ब्लॉग। तो भाई हम आज चांगा में हमारा एक फ्रेंड का दुकान है, वहाँ पे हम बाइक सर्विसिंग करने के लिए लेके आ गए हमारा ब्यूटी को। आप लोग देख पा रहे हैं, ये देखिए एक छोटू गाड़ी धो रहा है। तो इसको बहुत दिन हो गया धोया नहीं है, तो अभी थोड़ा इसको पॉलिश करने के लिए हम यहाँ पे लेके आ गए, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा तरीक़ा से गाड़ी सर्विसिंग करता है। आप लोगों किसी को भी अगर बेथुआ का आजू बाजू में अगर घर है तो आप लोग यहाँ पे लेके आ सकते हैं सर्विसिंग करने के लिए। ये देख पा रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे रोड है बेथुआ से वीरपुर घाट का। ये उसको बाजू का जो नज़ारा है थोड़ा सा देख लीजिए। तो हाई कर देते चलिए हम मिलता है पहले दोस्तों। साबुन से जो शैम्पू से धुलाना वो हो गया, अभी पानी मारना चालू हो गया, देखते रहिए आप लोग। और दूसरा इसका भी पॉलिश मारने वाला है, क्योंकि अभी तेल धूल जो है ये सब लगाया तो धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा लगता है, तो गंदगी ज़्यादा होता है। तो अभी फाइनली और थोड़ी देर में पूरा कंप्लीट होने वाला है। हम यहाँ से निकलने वाला है बेथुआ, तो वहाँ पे थोड़ा मार्केट भी आपको थोड़ा दिखाएंगे। तो उसका पहले नेचो बाज़ार में एक सेकंड गाड़ी का शोरूम है, वहाँ पे अपन थोड़ा रिव्यू देंगे, क्या प्राइस है, क्या उसका फाइनल सिस्टम है, कितना सेकंड गाड़ी में लोन है क्या नहीं है, और कितना डाउन पेमेंट देके कितना में वो आप घर पे बाय करके लेके आ सकते हैं। तो उसके बारे में थोड़ा सा अपन रिव्यू आप लोगों को देंगे। ये देखिए अपना ब्यूटी पूरा एकदम टकटक हो गया, क्योंकि गंदगी बहुत था, तो अभी पूरा साफ हो गया है। कभी तो उतना गंदगी होता नहीं है।